अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज आपके साथ शेयर करते हैं झटपट बनने वाला ढाबा स्टाइल चिकन कढ़ाई, जो कि बेहद आसानी से बहुत ही कम टाइम में घर के मसालों से ही तैयार हो जाता है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम चिकन कढ़ाई के लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। हमें चाहिए 1 टेबलस्पून खड़ा धनिया, 1 टीस्पून काली मिर्च और 1 टीस्पून ज़ीरा। इसको हम दरदरा सा पीस लेंगे, इसे हमें बारीक बिल्कुल भी नहीं करना है। ये देखिए, बस इसी तरह से दरदरा सा मसाला रेडी कर लेना है हमें। अब इसी मसाले में हम ऐड करेंगे 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून कसूरी मेथी और 1.5 टीस्पून सॉल्ट। और अगर आप थोड़ा ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप ½ टीस्पून रेड चिली पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब पैन में लीजिए 1 मीडियम कप ऑयल और ऑयल को गर्म होने पर हम इसमें ऐड करेंगे 1 केजी चिकन और इसको अच्छी तरह फ्राई करना है हमें। जब तक चिकन फ्राई हो रहा है 2 लार्ज साइज़ की अनियन को रफली चॉप कर लेते हैं। अच्छी तरह चिकन को फ्राई करने के बाद हम इसे एक प्लेट में अलग निकाल कर रख देंगे। ये देखिए, बस इसी तरह से चिकन को फ्राई करके हमें अलग रख देना है। और अब हम इसमें ऐड करते हैं ये कटी हुई प्याज, और प्याज को हमें बस गोल्डन होने तक ही भूनना है। और इस पॉइंट पर ऐड कीजिए इसमें 3 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, इसको थोड़ा सा भूनने के बाद हम इसमें कढ़ाई मसाला ऐड करेंगे, जो कि हमने स्टार्टिंग में प्रिपेयर किया था। और बस मसाले के साथ हम इसे थोड़ा सा और भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें चिकन ऐड करते हैं। बस चिकन को अच्छी तरह मसाले में कोट कर लीजिए। चिकन को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है इस स्टेज पे, क्योंकि हमारा चिकन पहले से ही फ्राइड है। और अब हम ऐड करेंगे इस चिकन में 4 मीडियम साइज़ के टमाटर, जिनको हमने सिर्फ बीच से काट कर इस तरह से ऐड किया है, क्योंकि हमें इन टमाटरों के छिलकों को अलग कर लेना है। ये देखिए, हमने इसे 7-8 मिनट तक लो फ्लेम पर ढककर पकाया है। इसके बाद ये टमाटर के छिलके इस तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं, जिसे हम अलग कर देंगे। अब हम इन टमाटोज़ को अच्छी तरह मैश कर लेंगे, जिससे कि बहुत अच्छी सी ग्रेवी तैयार हो जाएगी। ये देखिए, बस हम इन टमाटोज़ को इसी तरह से मैश कर लेंगे। और बस इसे थोड़ी देर भूनकर जब इसका ऑयल सेपरेट हो जाएगा, हम इसमें ऐड करेंगे ½ कप दही।
दही को अच्छी तरह मिक्स करके हम इसे 5 मिनट के लिए कवर करके लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त सा चिकन कढ़ाई हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी ग्रीन चिलीज़ और जूलियन कटी हुई अदरक और हरा धनिया। सिर्फ 10-12 मिनट में तैयार होने वाला ये ढाबा स्टाइल चिकन कढ़ाई आपको ज़रूर पसंद आएगा और इंशाल्लाह आप इसे ट्राई कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और प्लीज़ मेरे चैनल साइमा फूड एक्सप्रेस को अभी सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ मत भूलिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।